हेलो दोस्तों, हमारे पास आई है स्प्लेंडर प्लस। इसमें दिक्कत ये आ रही है कि गियर डालने पर आवाज़ आती है। इसको स्टार्ट करना दोबारा। देखो दोस्तों, देखो अब आपको आवाज़ सुनाएंगे। गियर डाला, देखो दोस्तों ये कर कर की आवाज़ आ रही है। फ्रेंड्स, आपने सुनी आवाज़ कैसे आ रही थी। तो ये प्रॉब्लम क्यों आती है हम आपको बताएंगे। इसमें इंजन में प्रॉब्लम है, इसको खोल के दिखाएंगे ये प्रॉब्लम क्यों होती है आपको। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इसका इंजन खोल लेते हैं। दोस्तों ये देखो, आपको ये दिखाता हूँ। ये दोस्तों ये प्रॉब्लम इसकी वजह से हो रही थी। ये प्ले देखो दोस्तों, इसमें बैरिंग में प्ले हो गई है। ये देखो दोस्तों, आप दिख रहे हो ये बैरिंग ख़राब हो गया है। ये देखो कितनी प्ले इसके अंदर ये घिस गया, जिसकी वजह से ये आवाज़ आ रही थी। आपने देखा कि अंदर बैरिंग टूटा हुआ था क्लच का, जो मेन शाफ्ट का जो सबसे छोटा बैरिंग होता है। दोस्तों अगर ऐसा बैरिंग टूटा तो इससे दो तरीके से आप पता कर सकते हो कि अंदर का बैरिंग टूटा है या नहीं। फ्रेंड्स, गियर का बैरिंग टूटता है तो आप दो तरीके से ये प्रॉब्लम शो करेगी गाड़ी। जैसे आप फर्स्ट गियर में लगाओगे, चलाओगे तो उसमें आएगी आवाज़, जैसे कर इस तरह की आवाज़ निकालेगी। और दोस्तों दूसरी प्रॉब्लम क्या आएगी, जैसे हम क्लच चलती गाड़ी में आप क्लच पे हाथ लगाओ तो अपना आप ही क्लच लूज़ हो जाएगी, टाइट हो जाएगी। ऐसे ऐसे ये अपना आप मूवमेंट करेगी ना, आपको वाइब्रेशन यहाँ पर मूवमेंट महसूस होगी। दोस्तों दो तरीका है इसको पता करने का कि इस गियर का बैरिंग जो अंदर का होता है वो टूटा है या नहीं। दोस्तों ये प्रॉब्लम आए तो समझ जाना अंदर का बैरिंग ख़राब है। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें